हेलो दोस्तों, आज हो गया सैटरडे। आज मैं कुछ बताना चाहता हूँ आपसे। ये जिस किसी को सर्दी और खांसी है उसके लिए मैं घरेलू नुस्खा मैं अपनाया हूँ, आप भी अपना करके देखिएगा। अगर सर्दी हो गया है तो आप हल्दी दूध मतलब गर्म करके उसमें खौला के उसमें हल्दी मिला के आप पीजिए, आपका सर्दी ठीक हो जाएगा। और खांसी का है रह गया तो खांसी प्याज को बारीकी से कटिंग करके उसको घी में भून लीजिए। भूनने के बाद घी में जब भून लीजिएगा तो उसमें नमक हल्का डाल के अपना उसको गर्म करके खाइए। देखिए आपका खांसी भी 2 से 3 दिन में ठीक हो जाएगा। मैं बता दिया हूँ, ये करके देखिए और उसके बाद बताइए कमेंट में क्या सही हुआ कि नहीं हुआ। कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरे पेज पे फेसबुक पेज पे हैं तो फॉलो ज़रूर करें। आगे इस वीडियो को जितना से जितना शेयर करें ताकि लोगों को है जिसको परेशानी उसका परेशानी ठीक हो जाए।